अलमैकम स्टूडेंट्स वर्चुअल यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान में खुश आमदीद आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल वी यू खानपुर आज की जो वीडियो है वो है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए उन्होंने एक तो ये कि डेट शीट किस तरह बनानी है और कब तक वो बना सकते हैं क्या पाकिस्तान और बाहर के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी डेट शीट में कोई फ़र्क है बनाने में या डेट में या फ़ाइन में बाकी सारी चीज़ें और दूसरा उन्होंने अपने एग्जाम्स के लिए किस तरह सेटअप करना है उम्मीद है काफ़ी चीज़ें समझ गए होंगे चूँकि ये फ़ाइनल टर्म है मिड टर्म आप दे चुके हैं मिड में एग्ज़ाम्स हो चुके थे और उसमें ये होता है कि कुछ चीज़ें ऑलरेडी आपने सेटअप करके रखनी होती हैं और वो सारी की सारी स्टूडेंट के बिहाफ पे होती हैं यूनिवर्सिटी ने सिर्फ उनको चेक करना होता है और पेपर के टाइम फिर आप लॉगिन होकर पेपर करते हैं तो चलें ये सारी चीज़ें हम देख लेते हैं इस वीडियो में और एक बात और कि हज़ारों ऐसे लोग हैं जो हमारा चैनल देखते हैं लेकिन उन्होंने वो लाइक भी करते हैं कमेंट्स भी करते हैं लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो फिर सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी वीडियोस फिर आपको मिलती रहें ये हमारा चैनल आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब कर लें बेल आइकॉन को प्रेस कर लें और तक इस तरह के नोटिस मिलते रहें और दूसरी बात साथ साथ बता दूँ कि वर्ष यूनिवर्सिटी में एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं एडमिशन के हवाले से काफ़ी सारे वीडियोस आपको यहाँ पे मिल जाएंगी तो चलें जो आज का हमारा टॉपिक है उसके ऊपर स्टार्ट करते हैं और वो टॉपिक है हमारा आ, बाहर के जो स्टूडेंट्स हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी उन्होंने डेट शीट कैसे बनानी है और एग्ज़ाम्स के लिए किस तरह सेटअप करना है नोटिफिकेशन अगर आप देखें यूनिवर्सिटी की साइट के ऊपर तो आ चुका है आप उस में भी हेल्प ले सकते हैं कि सारी चीज़ें उसमें तफसील से बताई हुई हैं सबसे पहले तो ये है कि अगर हम नोटस बोर्ड देखें डेट शीट के लिए तो पाकिस्तान और जो बाहर के स्टूडेंट हैं उन्होंने सेम तरीके से और सेम जो पैटर्न है उसी हिसाब से डेट शीट बनानी होती है तो सिंपली यहाँ पे बताया गया है कि छः तारीख तक आप अगर डेट शीट बना लेते हैं तो कोई फ़ाइन नहीं है उसके ऊपर और अगर सात को बनाएंगे तो फिर पाकिस्तान में जो स्टूडेंट्स हैं उनको पाँच सौ रुपये फ़ाइन होगा और जो बाहर के स्टूडेंट्स होंगे उनको 20 डॉलर फाइन होगा और उसके बाद 8 तारीख तक अगर आप चले जाते हैं बग़ैर किसी वजह के तो फिर पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को 1000 हज़ार फ़ाइन होगा और 25 डॉलर फाइन होगा जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं उनको तो बजाय कि आप 6 तारीख तक भी जाए आप जल्द अज जल्द डेट शीट बना लें और चूँकि एग्ज़ाम्स आपको पता है कि अपने देने होते हैं तो लेट करने की कोई वजह समझ नहीं आती चले अब आ जाए बाकी सेटअप की तरफ के क्या, क्या क्या करना है एक एक पॉइंट मैं आपको पढ़ के बताता हूँ उसके ऊपर आपने उसी तरीके से अमल करना है ये वाला जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा यूनिवर्सिटी की साइट के ऊपर भी आप देख सकते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी स्टूडेंट्स मस्ट फॉलो द रेगुलेशन फॉर द ओवरसीज़ एग्जामेशन एज आउटलाइन इन द फॉलोइंग लिंक्स इसमें जो लिंक है ना इसके अंदर सारी इंस्ट्रक्शन बताई गई हैं जो आपने फॉलो करनी होती है एग्ज़ाम्स के लिए मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ चलें जी ये ठीक है और उसके बाद दूसरा क्या है इसमें दो पॉइंट्स हैं एक तो डेट शीट बना लें और डेट शीट तो अभी मैंने आपको बता दी है कि छः तारीख तक बना सकते हैं लेकिन छः तक जाने की ज़रूरत नहीं है उससे पहले पहले अपनी डेट शीट बना लें ये लिंक है इसको क्लिक करेंगे लॉग इन करेंगे आप और क्लिक करने पर आपको ये पेज ओपन होगा आई और पासवर्ड से आप इसको लॉग इन करेंगे फिर अपनी डेट शीट बना लेंगे अगला जो पॉइंट है अगर Uh, कोई पाकिस्तानी है वो अब अगर इस वक्त बाहर है और वो पाकिस्तान आना चाहता है एग्ज़ाम से पहले या कोई पाकिस्तान में है तो वो बाहर जाना चाहता है एग्ज़ाम से पहले या किसी जॉब से या किसी और वजह से पाकिस्तान से बाहर जा रहा है तो फिर एग्ज़ाम्स देने के लिए बाहर वालों को पाकिस्तान में एग्ज़ाम्स देने के लिए और यहाँ पे जो हैं उनको बाहर एग्ज़ाम देने के लिए यूनिवर्सिटी को अतला देनी होगी स्टूडेंट ट्रैवलिंग टू पाकिस्तान फॉर एग्जाम मस्ट नोटिफाइड एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट वन वीक बिफोर डिपार्चर यानी पाकिस्तान पहले आने से पहले आपने इस ची इस ई मेल के ऊपर अतला देनी है लाजमी एंड कंडक्ट यानी दो ई मेल्स हैं ओवरसीज एग्जाम रेट वी यू डॉट ई डी यू डॉट पी के और कंडक्ट एट द रेट वी यू डॉट ई डी यू डॉट पी के इसके ऊपर आप दोनों ई मेल्स के ऊपर ई मेल कर देंगे और यूनिवर्सिटी uh, को अतला लाजमी देंगे वन वीक पहले स्टूडेंट्स आर नॉट अलाउड टू अपेयर इन ऑनलाइन मोड फॉर एग्ज़ाम फ्रॉम पाकिस्तान एंड मस्ट फिज़िकली अपेयर एट ए लोकल कैंपस एग्ज़ाम सेंटर तो पाकिस्तान में अगर आप आते हैं तो फिर आपको फ़िज़िकली जाके कैंपस में ही एग्ज़ाम्स देने होते हैं ऑनलाइन अलाउड नहीं होगा यानी अगर चुपके से आप पाकिस्तान आ जाते हैं और यहाँ कहते हैं कि मैं यहाँ एग्ज़ाम दूँ तो ऐसा नहीं होगा आपका स्टेटस इन ईमेल के ऊपर पहले बताया जाना चाहिए ये तो उन लोगों के लिए है जो इस दौरान एग्ज़ाम से पहले पाकिस्तान आना चाहते हैं या पाकिस्तान से बाहर जाना चाहते हैं तो जो स्टूडेंट वहीं पे हैं बाहर किसी भी कंट्री में हैं तो उन्होंने क्या करना है ओवरसीज़ एग्ज़ाम ऐप इंस्टॉलेशन अब वो इंस्टॉलेशन के लिए कौन कौन से सॉफ्टवेयर हैं वो यहाँ से स्टार्ट होते हैं स्टूडेंट मस्ट फॉलो द इंस्ट्रक्शन बिलो फॉर स्मूथ एंड एर फ्री इंस्टॉलेशन डो नाट यूज़ एन ऑफिस विंडो सिस्टम आर एन इंटरनेट कनेक्शन विद एडमिनिस्ट्रेटर रिस्ट्रिकशंस पॉलिसीज ये होता है कि बाज़ ऑफिस uh, में काम करते हैं तो वहाँ पे इंटरनेट को कंट्रोल किया हुआ होता है वो फ्री नहीं होता तो उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस uh, लगी होती हैं पुलिस लगी होती हैं इस तरह आपके जो विंडोज़ वोज़ uh, होते हैं या ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो भी कंट्रोल होता है उसको उन्होंने uh, कुछ मखसूस किस्म की प्रवलेज दी होती हैं हर सिस्टम को तो आपने किसी भी नेटवर्किंग में मौजूद सिस्टम को इस्तेमाल नहीं करना आपने अपना एक अलग से पी सी स्टैंडल तैयार करना है अब हार्डवेयर क्या होना चाहिए आपके पास हार्डवेयर से मुराद है कि जो विंडोज़ कंप्यूटर है लैपटॉप है उसमें विंडो किस तरह की है वो यहाँ से देखें यूज़ ए विडो टैन आर एलेवन सिक्सटी फोर बेट लैपटॉप और पी सी पी सी हो या लैपटॉप हो उसमें विंडो टेन्स आपके पास होनी चाहिए टेन भी चल सकती है अलैन भी चल सकती है विंडोज सेवन के साथ आपने ये एग्ज़ाम नहीं देना क्योंकि जो वर्चुअल यूनिवर्सिटी का सॉफ्टवेयर है वो विंडो 10 पे चलता है 10 से अबव पे चलेगा यूज़ अ स्टैंड स्टेबल इंटरनेट कनेक्शन पेपर के दौरान आपका इंटरनेट डिस्कनेक्ट नहीं होना चाहिए स्टेबल होना चाहिए सेट विंडो डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज टू इंग्लिश ये तो इंग्लिश ही होती है अगर आपने उसको चेंज करके उर्दू या अरबी कुछ किया हुआ है तो वो आपने उसको विंडोज़ की जो लैंग्वेज है उसको इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट पे कर लेना है अन इंस्टॉल एंटीवायरस सॉफ्टवेयर दैट मे डिसेबल ब्लॉक एग्जाम एप्लीकेशन एंड एक्सटर्नल वेब कैम एक्सेस अपने कंप्यूटर के अंदर या लैपटॉप के अंदर जो भी एंटीवायरस इंस्टॉल है उसको आपने ख़त्म कर देना है एग्ज़ाम्स के लिए बाद में चाहे आप उसको दोबारा से इंस्टॉल कर लें फॉर मैक यूज़र अगर आपके पास मैक है uh, तो उसके लिए आपने ये चीज़ें फॉलो करनी है और अब आ जाएँ सॉफ़्टवेयर के लिए तो वो कौन कौन से आपके पास होने चाहिए डाउनलोड एंड इंस्टॉल द रिक्वायर्ड सॉफ़्टवेयर एंड एग्जाम एप्लीकेशन और अ विंडो सिस्टम फ्राम ये एक लिंक है गूगल ड्राइव का यहाँ से आपने सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लेना है और उसमें कौन कौन से होंगे ये वाले ये तीन चार यहाँ पे सॉफ्टवेयर हैं हम जरा इस फोल्डर को ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या है अच्छा यहाँ पे एक एनी डेस्क है ये रिमोट इंस्पेक्शन के लिए होगा दोनों ये आपने इंस्टॉल कर लेने हो सकता है कि जब आप यूनिवर्सिटी को एक्सेस करने लगें इंस्पेक्शन करवाने लगें तो हो सकता है इसमें से कोई चले ना तो आपने ये दोनों कर लेने हैं एनी टेस्क भी कर लेना है और एनी वीवर्स सेटअप भी कर लेना है उसके बाद अगर और चीज़ों में जाएं तो फिर ये आईरोन वेब कैम है यानी अगर आप मोबाइल वगैरह का कैमरा साथ इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो कैमरा किस लिए होगा ये भी आगे चल के बताता हूँ तो उसके लिए ये सॉफ्टवेयर है उसके बाद आ, ये कोर सॉफ्टवेयर है ये भी सॉफ्टवेयर है ये सारे के सारे आपने इंस्टॉल कर लेने हैं और डाउनलोड कर लेने हैं ये टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सॉफ्टवेयर हैं छः के छ ही आपके पास डाउनलोड होने चाहिए इसका लिंक यूनिवर्सिटी ने गूगल ड्राइव में दिया हुआ ये लिंक भी है आप यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे उसमें जो छः सॉफ्टवेयर यहाँ पे बताए गए हैं यहाँ पे लिस्ट पाँच की है लेकिन वहाँ पे छः थे तो उनमें यह है कि जो टी पर था वो दो तरह का था एनी डेस्क और दूसरा वीयू टी ई एस ओवरसीज़ टू पॉइंट वन पॉइंट वन अपडेटेड ये आपने सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लेना है अगर हम यहाँ पे जाएं तो वो सॉफ्टवेयर है हमारा यहाँ पे हम इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से हम इसको क्लिक करेंगे और ये डाउनलोड हो जाएगा बाकी सारे के सारे सॉफ्टवेयर भी आपने डाउनलोड कर लेना जब तक ये डाउनलोड होता है हम इसको देख लेते हैं बाकी चीज़ों के ऊपर अब दूसरी चीज़ क्या है एग्जाम ऐप सप, सपोर्टिंग सॉफ्टवेयर उसमें माइक्रोसॉफ्ट विजुअल सी प्लस प्लस है इसको मैं एन अदर लिंक में खोल लेता हूँ वो भी आपको दिखा देता हूँ तो ये हम डाउनलोड कर लें लास्ट में था अब एग्जाम ऐप जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये वाले जो सॉफ्टवेयर हैं दोनों या सी प्लस प्लस दो हज़ार बारह और पंद्रह वो ये दोनों हैं एक ये है और एक ये है ठीक है इसको हम डाउनलोड कर रहे हैं डेट शीट वाले को बंद कर देते हैं ये आपने सबसे पहले काम डेट शीट बनाने वाला करना है अब आ जाएँ दोनों सॉफ्टवेयर एनी डेस्क और एनी वीवर ये दोनों आपने कर लेने इंस्टॉल इनके लिए यहाँ पे लिंक दिए हुए हैं और इसके अलावा वहाँ पे भी इंस्टॉलेशन लिंक हैं डाउनलोड कर लीजिएगा इनको भी अब जो एक्सटर्नल वेब कैम आपके पास होना चाहिए इंटरनल वेब कैम नाट अलोड इंटरनल ये होता है कि जो लैपटॉप के अंदर ही लगा हुआ है वो कैमरा आपने एग्जाम्स के लिए इस्तेमाल नहीं करना आपने एक्सटर्नल कैमरा लगाना है अब वो कैमरा किस तरह लगा सकते हैं आप मोबाइल वाला कैमरा इस्तेमाल कर सकते हैं मोबाइल का कैमरा किस तरह आपने लगाना है वो यहाँ पर यह सॉफ्टवेयर है आपने इसको इंस्टॉल कर लेना है यूज़ मोबाइल एज एक्सटर्नल वेब कैम विद आई आर आई यू एन एप्लीकेशन ये उसका लिंक है यहाँ से आपने डाउनलोड कर लेना है अब तरीका क्या है कि ये इंस्टॉल ऑन मोबाइल एंड लैपटॉप पी सी रन द ऐप ऑन बोथ डिवाइस यानी एक तो ये आपने मोबाइल में भी कर लेना है और फिर आपने इसको मोबाइल के अलावा आपने लैपटॉप के अंदर या पी सी जो भी है उसमें दोनों उसमें भी कर लेना यानी मोबाइल में भी हो जिससे का कैमरा आपने इस्तेमाल करना है और लैपटॉप के अंदर भी आपने इसको इंस्टॉल कर लेना है और फिर क्या करना है रन दी एप ऑन बोथ डिवाइस विद सेम वाईफाई कनेक्शन एक ही वाईफाई के ऊपर मोबाइल के जो वाईफाई लगा है वो भी और लैपटॉप वाला वाईफाई भी सेम होना चाहिए और फिर आपने एप्लीकेशन को रन करना है सेटअप होगा एंड इट विल आटो एन एग्जाम ऐप और जब ये चलेगा तो फिर एग्ज़ाम वाली जो एप्लीकेशन हम यहाँ पर डाउनलोड कर रहे थे वो इसमें आटोमेटिकली हो जाएगी चेक कर लेते हैं डाउनलोड हो रहा होगा चलें ये जैसे होता है तो फिर हम इसको देख लेंगे डाउनलोड एनी ये डाउनलोड स्टार्ट होने लगा है हम इसको स्टार्ट कर देते हैं ठीक है जी ये साथ साथ हो रहा है इसको मैं इंस्टॉलेशन करके बता दूंगा। बाकी सारी चीज़ें आपने खुद कर लेनी है अच्छा जी इसके अलावा अगर आप ये सारी चीज़ें तो हो गई आपके पास ये कैमरा भी चल गया और ये एनी डेस्क और ये एनी वीवर भी हो गया आपने कर लिया ये वाले दोनों एप्लीकेशन भी आपने कर लेनी है ये भी कर लेनी है और यूट्यूब टूटोरियल्स फ़ार अब जो ये जो सॉफ्टवेयर हो रहा है इंस्टॉल वी का इसको अगर आपने देखना चाहते हैं तो फिर ये लिंक यहाँ पे दिया गया है कि आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करके उसकी सेटिंग्स वगैरह देख सकते हैं फॉर डेमो टेस्ट ओनली अब डेमो टेस्ट क्या होता है कि आपने एक शेड्यूल दे दिया गया यूनिवर्सिटी का ये वाला तो आप इस दौरान आप उस एप्लीकेशन जो आपने इंस्टॉल की है उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे अपने आईडी और पासवर्ड से और याद रखेंगे पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक आपने चलना है ना कि बाहर के टाइम के मुताबिक तो डबल क्लिक था वे यू टी ई एस एप्लीकेशन आईकॉन ऑन योर डेस्कटॉप यूज स्टूडेंट आई डी बोथ लॉग इन आई डी एंड पासवर्ड फॉर लॉगिंग इन टू एप्लीकेशन टू टेक ए डेमो टेस्ट ये इंस्टॉल हो रही है दो मिनट में हो जाएगी डाउनलोड फिर इसको करके बताएंगे। इंश्योर शोर आल क्वेश्चन आर रीडेबल एंड एन एक्सटर्नल वेब कैम डिटेक्टेड अब डेमो टेस्ट में आपने क्या करना है कि यह देखें कि जो एप्लीकेशन आप चल रही है उसमें सारे क्वेश्चन वगैरह आपको ठीक से नज़र आ रहे हैं और कैमरा उसके साथ जो अटैच है वो शो हो रहा है अटम्प्ट कम्प्लीट डेमो टेस्ट एंड क्लिक द फिनिश बटन टू सबमिट इट नो इन्वेजिटर्स आर प्रजेंट ड द डेमो सेशंस अब जो डैमो आप खुद करेंगे यानी एक ट्राई करेंगे उस एग्ज़ाम्स को चलाने की तो उस दौरान कोई भी इन्वेजिटर वगैरह ज़रूरत नहीं है आपको ये देखे आपने ये सारी चीज़ें खुद से सेट कर लेनी है सो देयर इज़ नो नीड टू रिप्लाई टू मैसेज ड्यूरिंग द डैमो स्टूडेंट कैन ई सेंड अस देयर फीडबैक एड ओवरसीज एग्ज़ाम्स एट द रेट वी यू डॉट डॉट पी के यहाँ पर यह ई मेल आपने अपने मोबाइल के अंदर या लैपटॉप के अंदर लाजमी ही सेव कर लेनी है कोई भी मसला होता है तो आप इसके ऊपर रब्ता कर लेंगे नोट लॉग इन आई डी एंड पासवर्ड गिवन ऑन द डेट शीट विल ओनली बी एक्सप एक्सेसिबल फिफ्टीन मिनट्स बिफोर द एक्चुअल एग्ज़ाम टाइम अब जब आप डेट शीट बना लेंगे जो आपको लिंक यहाँ पर दिया गया है तो उसमें जो एग्जाम्स का पासवर्ड होगा वो सिर्फ़ और सिर्फ पेपर से पहले जो भी आप दिन रखेंगे टाइम रखेंगे उस पेपर से पहले पंद्रह मिनट काम करेगा आपने इस डेमो टेस्ट के लिए उस पासवर्ड को इस्तेमाल नहीं करना इंस्ट्रक्शन को ग़ौर गौर से ग़ौर से पढ़ लेंगे और इसको फॉलो करेंगे आप अब आ जाए डेमो टेस्ट शेड्यूल यानी अब ऐसे नहीं है कि आप रात में बैठ के उसको कर लें या किसी भी टाइम कर लें यहाँ पे एक पूरा शेड्यूल है स्टूडेंट में टेस्ट बाई ज्वाइनिंग एनी ऑफ द फॉलोइंग सेशन फ्राम थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर टू एट फेब एट फैफ तक आप इनको जॉइन कर सकते हैं ड्यूरिंग द स्पेसिफिक स्पेसिफाइड सेशन टाइमिंग जो यहाँ पर दी गई है सेशन वन यानी कि छः सेशन होते हैं डेली में और यहाँ पर टाइम है कि अगर सेशन वन आप जॉइन करना चाहते हैं तो आठ से लेकर साढ़े नौ अब दूसरा है दस से साढ़े ग्यारह ये पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक है साढ़े नौ से दस के दौरान या देखें थर्टी मिनट का जो गैप है ना उस दौरान वो एप्लीकेशन प्रॉपरली काम नहीं करेगी एग्जामिनेशन डे अब आ जाएंगे सारा कुछ तो आपने कर लिया पहले से रेडी और फिर जब एग्ज़ाम का डे आ जाता तो क्या करना है उस दिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं प्लीज़ ऑब्जर्व द फॉलोइंग गाइडलाइंस एट द स्टार्ट लेंग ऑफ द एग्ज़ाम अब एग्जाम सेशन आपका पता है कि टाइम वगैरह सारी चीज़ें आपके सामने हैं डेट शीट का प्रिंट आपके सामने होगा तो फिर अब आपने आपका उस वक्त एग्जाम्स है तो फिर आपने क्या करना है पहला स्टेप रन दू टी एग्जाम एस एप्लीकेशन वो यहाँ पे मैं डाउनलोड कर रहा हूँ इसको आपने रन करना है रिमोट एक्सेस सॉफ़्टवेयर एंड टर्न ऑन एक्सटर्नल वेब डिवाइस कैम यानी कैमरा भी आपने ऑन कर लेना है अब रिमोट एक्सेस सॉफ्टवेयर कौन से हैं वो ये वाले जो टीम वीवर्स हैं एनी वीवरस सेटअप और एनी डेस्क ये दोनों आपने इंस्टॉल कर लेने हैं इनमें से कोई एक आपने चला देना है ठीक है कैमरा भी चल गया ये रिमोट इंस्पेक्शन सॉफ्टवेयर भी चल गया और उससे पहले आपकी जो वी यू टी एस सॉफ्टवेयर है ये वाली वो भी चल गई और फिर क्या करना है लॉग इन ओनली फिफ्टीन मिनट्स बिफोर द एक्चुअल पेपर टाइम इन वी यू टी एस विद आई डी एंड पासवर्ड मेनशन ऑन द एग्जाम स्लिप एग्जाम स्लिप के ऊपर जो आपका आईडी और पासवर्ड दिया गया है उससे पूरे पंद्रह मिनट पहले आपने लॉगिन कर लेना है सोलह मिनट पहले नहीं करेंगे तब वो काम नहीं करेगा पंद्रह मिनट पहले काम आ, उसको आपने लॉग इन कर लेना है सेकेंड सेटअप उसके बाद क्या करना है आफ्टर लॉग इन सेंड क्रीडेंशल्स आई डी पासवर्ड ऑफ रिमोट एक्सेस सॉफ्टवेयर ऑन द इन्वेजिलेटर्स इन दी यू टी एस चैट बॉक्स अब मैं साथ में इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ अच्छा जी आपने इसको इंस्टॉल कर लेना है और फिर अगर इसमें कोई एरर आता है तो आप फिर रहा कर लीजिएगा और ये चीज़ें सारी काम करेंगी आपकी जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनके आईडी के साथ क्योंकि मैं पाकिस्तान से बैठा हूँ और यहाँ पे मैं कोई भी आईडी वगैरह इसमें अगर डालूँगा तो वो प्रॉपरली काम नहीं करेगी यहाँ पे देख लें आप ये उसका सॉफ्टवेयर है जो वी यू टी एस ओवरसीज़ टू इसको हम लॉग कर लेते हैं और इसका इंटरफेस देख लेते हैं यहाँ पे देखें ये लॉगन आई और यहाँ पे पासवर्ड तो डेमो के लिए आपने अपना एल एम सिर्फ इस्तेमाल करना है यहाँ पर भी और यहाँ पर भी और फिर उसको लॉग इन कर देना है तो बाकी सारी चीज़ें फिर आप उसको देख लेंगे इसके अंदर ही चैट बॉक्स होगा जो आप को जिसमें आपने अपना आईडी और पासवर्ड सेंड कर देना है और साथ में जो टीम वी होता है मैं उसको भी इंस्टॉल कर लेते हैं ताकि आपको पता चल जाए एनी डेस्क यहाँ पे है और साथ में हम इसको डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं ये कैसे काम करता है ताकि थोड़ी सी मज़ीद क्लियरेंस हो जाए आपके लिए ये छोटा सा सॉफ्टवेयर है इसको इंस्टॉल कर लेते हैं इसमें जो उन्होंने बताया गया है कि आ, जो क्रीडेंशल्स हैं और आफ्टर लॉगिन सेंड क्रीडेंशियल क्रीडेंशियल मतलब पासवर्ड वग़ैरह जो भी है वो आपने सेट करना है सेंड करना है इसके अंदर जब आप लॉगिन कर लेंगे तो फिर यहाँ पे एक चैट बॉक्स भी साइड पे ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपने सेंड करना है और पाकिस्तान से जो टीम बैठी होगी वो आपको देख लेगी यहाँ पे देख जी ये जो कोड्स हैं ये आपने वहाँ पे सेंड कर देने हैं इस इसको जब आप लॉग इन करेंगे इसके अंदर चैट बॉक्स होगा और आगे चलें ज़रा दिन तो वेजिलेटर विल रिमोटली कनेक्ट टू द लैपटॉप इसी वो उन्होंने खुद आपके सिस्टम को कनेक्ट कर लेना है यानी आप भी कर रहे होंगे अपने कंप्यूटर के ऊपर काम लेकिन रिमोटली पाकिस्तान से बैठ के वो आपके कंप्यूटर के ऊपर प्रॉपरली सारी नज़र रख रहे होंगे ठीक है कैमरे को भी एक्सेस में होगा सारी चीज़ें वो उन्होंने देखी होंगी अब आ जाए अगली चीज़ कि प्ले प्लेस द लैपटॉप पीसी ऑन टेबल एंड सेट ऑन ए चेयर आपका जो वह मैं यहाँ से खोल के देखते हैं ठीक है इसमें यहाँ पर देखें इस तरह आपका होना चाहिए ठीक है प्रिस्क्राइब वेब कैम व्यू इंस्ट्रक्शंस ये आपका लैपटॉप पड़ा है ये कापी पेंसिल आपने रखी हुई है और जो कैमरे का आपने स्टैंड के साथ किसी भी जो ट्राईपोड या कुछ भी है उसके साथ आपने लगाना है और व्यू इस तरह आना चाहिए यहाँ पे जो स्क्रीन पे नज़र आ रहा है प्लेस द कैमरा ए हेड लेवल हाइट यानी सर के बराबर कैमरा लगा दें सेट कैमरा ट्राईपोड ए मीटर अवे उन से जो है आप जहाँ बैठे हैं उससे कम अज़ कम एक मीटर दूर आप कैमरा लगाएंगे कैमरा व्यू ओरिएंटेशन मस्ट बी आप स्ट्रेट जिस तरह यहाँ पे हैं वो नज़र आनी चाहिए आपकी ओनली वन सिस्टम मस्ट बी प्लेस्ड ऑन आ टेबल टेबल के ऊपर सिर्फ और सिर्फ एक लैपटॉप या कंप्यूटर होना चाहिए और चेयर इसके अलावा कोई चौथी चीज़ आपके पास नहीं होनी चाहिए इधर लेफ्ट एंड राइट साइड ऑफ द कीबोर्ड मस्ट बी विजिबल कीबोर्ड कि की उस साइड पे और इस साइड पे भी विजिबल होना चाहिए कोई ऐसा ना लगे कि जैसे कोई चीज़ छुपा के आप रख सकते हैं ठीक है ऐसे करें जी ये लैपटॉप स्टैंड पे रख दिया छोटे से और साथ में उस तरफ आप कोई मोबाइल वगैरह रख लिया इस तरह नहीं होगा विजिबल होना चाहिए द कंप्लीट अपर बॉडी एंड सिस्टम मस्ट बी सेंटर्ड इन द फ्रेम अब यहाँ पे जैसे बिल्कुल ऐसे नहीं होगा कि कैमरे का ये जो फ्रेम है वो यहाँ पे आ जाए और आधा जा, आधे आप नज़र आ रहे हों आधे ना आ रहे हों या ये वाली साइड आधी छुपी हो इस तरह नहीं होगा बिल्कुल प्रॉपरली आप यहाँ पे बैठे हों ये सारी इंस्ट्रक्शन यहाँ पे भी हैं तीसरा पॉइंट है इन श्योर द सिस्टम माइक्रोफोन इज एम इनएबल जो यहाँ पर माइक्रोफोन लगा होता है वो भी आपका इनेबल हो वो आपकी आवाज़ भी सुन सकेंगे अगर आप कुछ बोल रहे हैं या इस तरह ठीक है थर्ड तीसरा क्या करना है ए आफ्टर ए कम्प्लीट सिस्टम इंस्पेक्शन अटेंडेंस विल बी मार्क याद रखें ये सारा कुछ आपने पंद्रह मिनट के अंदर अंदर करवाना है एक्चुअल टाइम से जैसे यहाँ पे अगर इस वक्त हैं दस बजने वाले हैं तो दस बजने से पहले आपने यानी कि नौ पैंतालीस पर आपने अपने पेपर पर पे लॉगिन करना है और पंद्रह मिनट के अंदर हर चीज़ को ये सेट करके ऑन करके कैमरा शैमरा ओके करके और टीम वीबर का आईडी सेंड करके एक्सेस करवा देना है इन का पाकिस्तान से और वो सारी चीज़ें एक्सेस करने के बाद बिल्कुल टाइम पे पेपर आपका स्टार्ट हो जाएगा याद रखें ये जो सारा करवाने में अगर आप टाइम लगा लेते हैं आपने चीज़ें पूरी नहीं करके रखी हुई तो जो भी टाइम आपका वेस्ट होगा इसमें फिर आपको ही नुकसान है थर्ड uh, स्टेप में हमने देख लिया कि वो अटेंडेंस हो गई और फिर पेपर स्टार्ट हो जाएगा उसमें दूसरा पॉइंट है स्टूडेंट शेल केयरफुली रीड द एग्जाम्स एंड कोर्स रिलेटेड इंस्ट्रक्शन एंड अटेम द कम्प्लीट पेपर विद इन द गिवन टाइम जो भी टाइम आपका गिवन है उसके अंदर आपने पेपर्स को कम्प्लीट करना है कैंसलेशन रूल्स एंड पॉलिसी अब क्या अगर आप इस दौरान कोई ऐसा काम करते हैं पेपर कैंसल किस तरह हो सकता है the behavior or actions defined in the student's handbook shall be liable to an unfair means violations of examination misbehavior regulations and are immediate cancellation of a student paper yani kaun kaun si aisi harkatein ho sakti hain jo aap kar rahe hain aur wo misconduct में count होंगी और आपका paper cancel हो जाएगा वो इसमें आप देख सकते हैं हम इसको एक न्यू लिंक में open कर लेते हैं यहाँ पे आपने सारी चीज़ें पढ़ लेनी है क्योंकि अगर मैं एक एक को पढ़ना शुरू कर दूँ तो फिर ये वीडियो बहुत लंबी होती जाएगी तो एक और चीज़ लास्ट में इन द केस ऑफ़ एनी एग्जाम रिलेटेड कोई कोई भी मसला है आपको तो फिर एक तो ये ई है और फ़ोन नंबर है फ़ोन नंबर अगर आप नहीं कर पाते तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है इसके ऊपर आपने ये अपने पास सेव कर लें उनको फिर अपना आईडी बता के एलएमएस आईडी वगैरह आप अपना मसला डिस्कस कर सकते हैं तो उम्मीद है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं किसी भी कंट्री में हैं सबसे पहले डेट शीट बनाएंगे और फिर इनको फॉलो करते हुए अपना जो सारा सेटअप है वो कंप्लीट कर लेंगे ताकि किसी भी तरह के एग्ज़ाम में कोई प्रॉब्लम ना हो चलते हैं इंशाल्लाह किसी और वीडियो में और वो वीडियो होगी हमारी डेट शीट के हवाले से अगर डेट शीट में मुख्तु किस्म की प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो उस प्रॉब्लम को अब कैसे सॉल्व करना है तो जाते जाते अगर अभी तक यहाँ पे क्लिक नहीं किया हो तो क्लिक कर दें ताकि चैनल सब्सक्राइब हो जाए और अगली वीडियो आपकी मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर आ जाए मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में अल्लाह हाफिज़